हेलो एवरीवन, वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल। द टॉपिक इज किचन कलर कॉम्बिनेशन आइडिया। तो इस आपके किचन के लिए किस तरह का कलर होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, कौन सा होना चाहिए, तो इस वीडियो को पूरा देखें। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। बात करते हैं किचन कलर कॉम्बिनेशन। किचन के लिए कलर कॉम्बिनेशन के बारे में यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दी जाएगी विस्तार से, तो वीडियो को पूरा देखें। वास्तु के अनुसार रंग हरा, पीला और नारंगी, यह रंग सकारात्मक ऊर्जा जीवन के प्रति दृष्टिकोण फैलाता है। ये पूरे किचन को हल्दी, व्हाइट और ऊर्जा का संचार कर सकता है। सफ़ेद रंग ये शांति और सकारात्मक प्रतीक माना जाता है। भूरा रंग, ब्राउन कलर, यह कलर गर्मी और संतोष का अनुभव बना जाता है। कुछ लोकप्रिय कलर कॉम्बिनेशन है जैसे कि सफ़ेद ग्रे, ये क्लासिक और मॉडर्न कलर कॉम्बिनेशन है। नीला और सफ़ेद, ये शांति और सुखदायी कलर कॉम्बिनेशन है। हरा और लकड़ी का रंग, ये प्राकृतिक ताज़ा कॉम्बिनेशन है। पीला और सफ़ेद, ये चमकदार और ऊर्जावान कलर कॉम्बिनेशन है। मेटेलिक कलर जैसे कि सिल्वर, स्टॉल कलर, ब्रोज कलर, ये भी करने में मॉडर्न लुक आता है। अन्य जानकारी जैसे किचन स्लैब के रंग का वास्तु में महत्व हो सकता है। दीवार के रंगों का बहुत महत्व होता है। रंगों का चयन करते समय अपने व्यक्तिगत पसंद और किचन के आकार और शैली का ध्यान हमेशा रखें। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आप अपने किचन को बेहतर कलर दे सकते हैं और एक नया मॉड्यूलर किचन बना सकते हैं।